ये जबड़े में कब से है तुम्हारे? करीब 5-6 महीने से। 5-6 महीने में। यस। और ये बैग वैग सही है अब? यस और ये सब सही है? जी, काफ़ी सही अच्छा, है। अब जबड़े को देखना है आपके, हैं? चलो जबड़े को देखते हैं हम। जबड़ा भी आपका ठीक होगा, ठीक है। की आवाज़ तो नहीं आती है? नहीं नहीं। देखो ठीक है जी सही। फर्स्ट क्लास। जी। आप कोई तकलीफ जैसे करके देखो कैसे। हाँ, गर्दन वर्दन घुमा के देखो, ठीक है। यस जी। आप क्या कहेंगे, क्या मैसेज देंगे अपने दोस्त यार दोस्त बड़ों को? क्या मैसेज देंगे? जैसे आप इलाज लेने आए तो आप क्या मैसेज देंगे? सर अगर किसी को न्यूरो की प्रॉब्लम है तो ज़्यादा डॉक्टर के पास ना जाए और कम समय में आके यहाँ पे ट्रीटमेंट लें, क्योंकि मैं भी कम से कम 5 साल झेला हूँ जी। 3 साल से वीडियो कहाँ देख रहे हैं? कतर में? जी मैं कतर में रहता हूँ, अयोध्या से हूँ। और यहाँ पे क्या है सर, अगर थेरेपी हम ले रहे हैं तो कम समय में जल्दी आराम मिल जाता है। वो भी जी, वो भी क्या है कि परमानेंट सोल्यूशन है। इंडिया में सबसे फास्ट हम ही देते हैं, जल्दी ठीक पड़ता है। जी। ठीक है, नहीं सालों घुमा देते हैं। जी बहुत ओके अच्छा। सर जी, थैंक यू।